नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आराधनास कुकिंग शो में। आज हम बनाने जा रहे हैं ओरियो कुकी मिल्क शेक। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर ये आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आइए देखते हैं इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। हमें चाहिए 1 कप ठंडा दूध, 8 से 10 ओरियो बिस्किट, यहाँ मैंने चॉकलेट ओरियो इस्तेमाल किए हैं, आधा चम्मच कॉफ़ी पाउडर, इसे मैंने पानी में घोल लिया है, और 1 कप आइसक्रीम, ये वनीला फ्लेवर है। सबसे पहले हम एक जार में ओरियो कुकीज़ डाल देंगे और जार का ढक्कन लगाकर हम इनको अच्छी तरह से पीस लेंगे। हमारी कुकीज़ पिस गई हैं। अब हम जार में बाकी सामान डालेंगे। हम जार में आइसक्रीम, दूध और कॉफ़ी का जो हमने पानी में घोला था वो डाल देंगे। फिर हम जार का ढक्कन लगाकर इन सभी चीज़ों को एक बार फिर से अच्छी तरह से मिला देंगे। हमारा ओरियो कुकी शेक तैयार हो गया है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू।